सोनालिका DI 745 2018 मॉडल 4,60,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत है। कंडीशन देखो भाई एकदम नया जैसा है। ये देखो भाई पीछे का टायर बिल्कुल न्यू है। और बहुत ठीक हो। फार्म ट्रैक 30 2000 मॉडल 1,45,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत रखी गई है। ये इसका आगे का टायर कंडीशन वगैरह आप देख सकते हो। ये देखो भाई बढ़िया कंडीशन के साथ पीछे का टायर भाई 30% है। प्लेटफॉर्म वगैरह आप देख सकते हो। ये देखो भाई अभी भाई इसकी कीमत रखी गई है। रेट कम ज़्यादा भी होंगे, ये नहीं है जिस रेट पे है उस रेट पे मिलेगा। और अब हम बात करते हैं HMT 4022 की। ये बाइक 96 मॉडल 1,65,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत अभी रखी गई है। आगे के टायर भाई 50% कंडीशन वगैरह आप देख सकते हो। ये देखो भाई पीछे के टायर भाई बिल्कुल न्यू है। प्लेटफॉर्म वगैरह देख लो आप। अब बात करते हैं स्वराज 735 97 मॉडल 1,50,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत रखी गई है। आगे के टायर भाई 30% है इसकी। कंडीशन वगैरह देख लो आप इसकी भी, ये देख सकते हो आप। पीछे का टायर भाई बिल्कुल न्यू है। प्लेटफॉर्म वगैरह आप देख सकते हो। ये देखो भाई बढ़िया कंडीशन के साथ। फार्म ट्रैक 60 है भाई ये 2009 मॉडल 2,80,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत। आगे का टायर भाई 50% बेस्ट कंडीशन में सबसे भाई ये आप देख सकते हो। कहीं से कोई लीकेज वगैरह नहीं है। पीछे का टायर भी बिल्कुल न्यू है। प्लेटफॉर्म वगैरह भी आप देख सकते हो। ये देखो भाई सोनालिका DI 60 है भाई 3,10,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत लिखी गई है भाई, लेकिन मॉडल नहीं है भाई। कंडीशन वगैरह आप देख सकते हो इसकी भी आप। ये देखो भाई बेस्ट कंडीशन में। पीछे का टायर भाई 50% है। प्लेटफॉर्म वगैरह आप देख सकते हो। ये देखो फार्म ट्रैक 45 है भाई ये 2000 मॉडल 1,70,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत रखी गई है। कंडीशन वगैरह आप इसकी भी देख सकते हो। बेस्ट कंडीशन है सब।